नमस्कार दोस्तों, मैं अजय आयुर्वेद। मैं आप लोगों के सामने एक आयुर्वेदिक टैबलेट लाया हूँ जिसका नाम है रिस्प्रो गार्ड। ये नव आयुर्वेद कंपनी का है और इसमें इसमें अनेक अनेक औषधियाँ मिली हैं, जिसमें तुलसी है, कंटकारी है, हल्दी है और सतिष्ठा है, सोमलता है, ये सब है। और इसे रिस्पिरेटरी प्रॉब्लम के लिए बहुत आवश्यक है ये औषधि, जिसमें रिस्पिरेटरी में कंजेशन होता है, लंग्स में कंजेशन हो गया, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, इन सभी रोगों में यह औषधि अति आवश्यक है, तरह लाभकारी है। इसका यूज करना चाहिए। अगर इसको किसी पेशेंट को यह औषधि चाहिए तो मीरा आयुर्वेदा घोसी में आके ले सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, जय आयुर्वेद।